दोस्तों मार्केट में एक ऐसी मशीन आ गई है जिसके सामने आपको जो बनाना है उसे मशीन के सामने रखने पर कुछ देर बाद पेंसिल की मदद से वैसा ही पेंटिंग बना देगा जैसा आपने कैमरा में दिखाया था। जैसे इस वीडियो में ब्लू व्हेल के छोटे फोटो को मशीन ने पेंसिल से बना दिया। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक कर देना और नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।